दोस्तों, गिनीज बुक में कई अजीब तरह के वर्ल्ड रिकॉर्ड मौजूद हैं, जिनके बारे में जानकर हमें बहुत हैरानी होती है। मिलिए डोना ग्रिफिथ से, जिन्होंने स्नीजिंग का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। 976 दिनों तक लगातार छींक के ये रिकॉर्ड इस ब्रिटिश वुमेन ने अपने नाम किया। 13 सितंबर 1981 से 16 सितंबर 1983 तक इन्होंने लगातार छींक मारी। पहले एक साल में इन्होंने लगभग 10,000 बार छींक मारी। आपका इसके बारे में क्या ख्याल है, हमें कमेंट में जरूर बताएं।